ट्यूटर है वो बढ़ चुका है। उसके बाद जो साउंड का क्वालिटी कुछ देख सकते हो। दोस्तों देख सकते हो हम लोग अभी स्पीकर जस्ट उतारेंगे बाइक गाड़ी से। ये रहा पूरा एम्पलीफायर और ये जो स्पीकर वगैरह अभी गाड़ी में लोडिंग है। ये रहा देख सकते हो स्पीकर, एक स्पीकर है, बाकी ऑल स्पीकर इसमें रखा हुआ है। बाकी चलिए दिखाता हूँ आपको गोडाउन में किस तरह से सेटअप रेडी हुआ है। बाकी देख सकते हो एक सेटअप अभी जस्ट गया 4 पीस डुअल 15 दिखाता हूँ, रुकिए देख सकते हो। बाकी चलिए दोस्तों लेकर चलते हैं सेटअप का सामने किस तरह से सेटअप रेडी हुआ है। ये रहा सेटअप 415 क्रॉस मॉडल में है, जो कि फर्स्ट टाइम देख रहे हैं दोस्तों। 415 क्रॉस मॉडल 4 पीस होने वाला है, 415 का क्रॉस मॉडल। बाकी दोस्तों वीडियो पर बने रहें, दिखाता हूँ आपको सेटअप का टेस्टिंग वगैरह। बहुत ही अभी फिटिंग हो रहा है, देख सकते हो 2 स्पीकर आ चुका है इसमें। दोस्तों आप लोग कमेंट में बताइए कि आप इस तरह का सेटअप कभी देखे हैं तो। बाकी 415 क्रॉस मॉडल में तो हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं दोस्तों, और मेरा वीडियो भी फर्स्ट टाइम हो रहा है कि 415 का क्रॉस। तो ले चलते हैं आपको। बाकी दोस्तों कमेंट में बताइएगा कि सेटअप का जो रिस्पांस कैसा रहेगा। बाकी दोस्तों जो भाई चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, ताकि इस तरह के वीडियो आप लोग को देता रहूं। बाकी देख सकते हो एक भैया यहाँ थोड़ा पेंट वगैरह कर रहे हैं। दोस्तों लगभग सभी में जाली फिट हो चुका है, देख सकते हो सामने रहा सेटअप। बाकी ये देख रहा सब में लगभग जाली फिट हो चुका है। ये रहा और एक ये लास्ट है जो कि इसमें जाली फिट हो रहा है, देख सकते हो। बाकी दोस्तों अब जस्ट होने वाला है जो टेस्टिंग वगैरह वो बाहर में होगा टेस्टिंग। तो एक सेटअप लग चुका है, बाकी चेकिंग होने के लिए। ये रहा एक सेटअप, पहला बॉक्स आ चुका है। बाकी चलिए ले चलते फ्रंट। ये रहा फ्रंट, ये पहला बॉक्स आ चुका है। बाकी दोस्तों बताइए कमेंट में कि इस बॉक्स का जाली कैसा लग रहा है। बड़ा छेदा ना छोटा छेदा। बाकी दोस्तों वीडियो पर बने रहें, सेटअप का भी टेस्ट सुनाने वाला हूँ, बहुत ही हैवी लेवल का टेस्टिंग होने वाला है। दोस्तों सेटअप लग चुका है, देख सकते हैं अभी लोगो लगा हुआ नहीं है, बाकी अभी लोगो लगने वाला है। तो चलिए फ्रंट की ओर ले चलते हैं आपको सेटअप को दिखाने के लिए। तो देख सकते हो सेटअप का फाइनल लुक इस तरह से होने वाला है। ये रहा सेटअप का फाइनल लुक। दोस्तों कमेंट में बताइए कि सेटअप का लुक कैसा लग रहा है आपको। बाकी देख सकते हो जाली का लुक इस तरह से है। 3 पीस लगा हुआ है 415 और 2 पीस डुअल 15 है। बाकी 415 जो वो भी क्रॉस में ही है, लग नहीं रहा कि ये 415 है, बाकी दिख रहा है 515 जैसा। बाकी दोस्तों ये 415 का ही सेटअप है। बहुत ही एट्रैक्टिव वाला दोस्तों लुक है। बाकी दोस्तों आपको कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट में बताइएगा। और जो भाई वीडियो पर नए हैं वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप लोग को देता रहूं। कि ये साइड हर पास क्रॉस में रिस्पांस कैसा रहता है, आप यदि कहीं देखे हैं तो चलिए दोस्तों अभी वीडियो पर बने रहें, तब तक ज़्यादा वीडियो को लंबा ना करते हैं। बाकी दोस्तों चलिए लेकर चलते हैं। इसका एम्पलीफायर दिखाता हूँ कितना वाटेज में बजने वाला ये। तो ये रहा सामने एम्पलीफायर लगा हुआ है, ये रहा एम्पलीफायर, दिखा दीजिए। ये रहा दोस्तों एम्पलीफायर जो कि 3 4K रहने वाला है, और आहूजा का 500 वाट रहने वाला है, जिसमें आहूजा का में ट्यूटर बजने वाला है और एक डिस्ट्रीब्यूटर है। तो चलिए देखते हैं कैसा रिस्पांस रहता है सेटअप का। बाकी दोस्तों बताइएगा कि सेटअप का रिस्पांस कैसा है। ये रहा जो वायर वगैरह आ चुका है, जो सीरीज वगैरह होगा अब। बाकी दोस्तों अब टेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए देखते हैं दोस्तों। बहुत ही इंतज़ार कर लिए आप लोग, तो चलिए सेटअप का टेस्टिंग सुनाता हूँ। तो चलिए वीडियो पर बने रहें। ये रहा सेटअप, अब होगा टेस्टिंग। बाकी बोल सकते इसको बहुत ही धमाकेदार होने वाला टेस्टिंग, वीडियो पर बने रहें। ये रहा दोस्तों स्टार्ट हो चुका है टेस्टिंग, देख सकते हो एक एक करके बॉक्स को चेक किया जा रहा है। पहला बॉक्स, सेकंड बॉक्स, उसके बाद सब बॉक्स एक तरफ से चेक किएंगे।
बाकी दोस्तों देख सकते हो ट्विटर को भी चेक किया जा रहा है एक साथ। जंगल का राजा समझते हो तो तुम बिल्कुल सही समझते हो। न्यूटन में डर नहीं फैलाता, मैं सिर्फ हकीकत दिखाता हूँ, सिर्फ हकीकत की राकीस। सिंगल है इतना कांटा लगा तो डबल लगे। बाकी दोस्तों ट्विटर को चेक किया कंप्लीट हो चुका है और बॉक्स को चेक किया जाएगा। प्रेशर खतरनाक आ रहा है। ये रहा सेटअप कुछ सामने देख सकते हो, 4-15 का सेटअप है। बहुत ही हैवी लेवल का वोकल है दोस्तों। गणपति हवामहे कविं कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां कि जो सामने का प्रेशर कैसा आ रहा है। शांति शांति शांति। तो दोस्तों सेटअप का रिस्पांस कैसा रहा हो कमेंट में बताइएगा। बाकी यहाँ का पब्लिक बहुत ही खुश हो चुका है सेटअप का क्वालिटी देखकर। तो दोस्तों सेटअप में एक चीज़ बढ़ चुका है, तो वो देख सकते हैं साइड एयर पास, जो कि साइड में ट्विटर नहीं था, वो अभी जस्ट साइड में ट्विटर लग चुका है। YouTube by DJNG Remix. बाकी दोस्तों सेटअप में एक चीज़ बढ़ चुका है, जो देख सकते हो साइड में ट्विटर ये नहीं था, ओनली ऊपर में ट्विटर लगा हुआ था। अब जो साइड में ट्विटर है वो बढ़ चुका है। उसके बाद जो साउंड का क्वालिटी कुछ देख सकते हो। गौतम राज